हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। सो आज हम दोनों करने वाले हैं 4 पैकेट मैगी ईटिंग चैलेंज। हमारे पास सिर्फ 5 मिनट्स है फिनिश करने के लिए। हमें ट्राई करना है कि हम इस टाइम में फिनिश कर पाए। और आज का चैलेंज में है ट्विस्ट। आज हम दोनों में से किसी एक को मिलेगा डिसएडवांटेज। हाँ, हमने यहाँ पे 2 चिट्स ली हैं, एक ब्लैंक है और एक पे लिखा है वर्ड डिसएडवांटेज। सो पहले चूज करते हैं और फिर आपको बताते हैं कि हमें से किसको मिलेगा डिसएडवांटेज। चलो शफल करो। 1 चूज करो। ब्लैंक डिसएडवांटेज। और आपका डिसएडवांटेज ये है कि आपको 30 सेकेंड्स लेट खाना स्टार्ट करना है। और जो ये चैलेंज हारेगा उसको मिलेगी पनिशमेंट। और आज की पनिशमेंट बहुत ही ज्यादा फनी होने वाली है, तो उस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सो गाइस, ये रही मेरी 2 पैकेट मैगी और ये मेरी 2 पैकेट मैगी। सो फिर मैं स्टार्ट करूँ खाना। आपको 30 सेकेंड्स लेट खाना स्टार्ट करना है, ठीक है? सो 1 2 3 स्टार्ट। हम दोनों में से कोई भी 5 मिनट्स में मैगी फिनिश नहीं कर पाया। अब हम दोनों को ही पनिशमेंट मिलेगी। आज हम दोनों ही हार गए हैं। हम दोनों को पनिशमेंट मिलेगी और आज की पनिशमेंट होगी टंग ट्विस्टर्स। हाँ, और हमने यहाँ पे 4 टंग ट्विस्टर्स लिए हैं, जिसका जो आएगा उसको वो 5 टाइम्स बोलना होगा और 3 चांसेस ही मिलेंगे, ठीक है? सो पहले आप चूज करो। पहले आप करो। कौन सी? मेरा आया है टंग ट्विस्टर फालसे का फासला। फालसे का फासला। और मेरा टंग ट्विस्टर है जो हंसेगा वो फंसेगा, जो फंसेगा वो हंसेगा, ठीक है? पहले आप स्टार्ट करो। मैं करूं पहले? चलो ओके। 5 टाइम्स देख के नहीं बोलना। पहले एक बार देखा लो। हाँ, 5 5 टाइम्स बोलना ना, ठीक है?
फालसे का फासला, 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 फालसे का फासला। अब मैं स्टार्ट करती हूँ। जो हंसेगा वो फंसेगा, जो फंसेगा वो हंसेगा, जो हंसेगा वो फंसेगा, हंसेगा वो हंसेगा, जो हंसेगा वो फंसेगा, जो फंसेगा वो हंसेगा, जो हंसेगा वो फंसेगा, जो फंसेगा वो हंसेगा, जो हंसेगा वो फंसेगा, जो फंसेगा वो हंसेगा। ठीक है, बहुत ही टफ था यार ये तो, जल्दी खराब होने ही वाला था खराब बीच में। चलो चलो अब हम दोनों का ठीक हो गया। गाइस अगर आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर जरूर करना और कमेंट्स करके बताइए कि आज आपको किसका टंग ट्विस्टर ज्यादा अच्छा लगा। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। सी यू ऑल इन अ नेक्स्ट वीडियो, अंटिल देन स्टे सेफ एंड स्टे हेल्दी, बाय।